गुड मॉर्निंग, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, क्या हाल चाल भाई लोगों। मैं आपका दोस्त, आपका भाई डॉक्टर राज साइकिल बाबा विश्व साइकिल यात्री एक बार फिर आ गया हूँ। और अभी हम हैं एक मोनेस्ट्री में, हिंदू मोनेस्ट्री ऑफ अफ्रीका, जो कि अफ्रीका की सबसे पहली मोनेस्ट्री है, एक्रा सिटी, कैपिटल सिटी ऑफ घाना में। और इधर हैं हमारे स्वामी घानानंद सरस्वती जी, फर्स्ट अफ्रीकन हिंदू मॉन्क। तो नमस्ते, जय श्री कृष्ण। तो ये यहाँ पे अब हम आपको दिखाने वाले हैं, मिलाने वाले हैं सब हिंदू कम्युनिटी के लोगों से। और यहाँ पे जो स्वामी घानानंद थे वो अभी एक्सपायर हो चुके हैं, तो उनके पृष्ठ जो है उनके नाम पे है, क्या है पूरी हिस्ट्री इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। द हिंदू मोनेस्ट्री दिल्ली का 6 बजे शिवलिंग के पे अभिषेक होता है, जलाभिषेक, देवी पूजा होती है, 6 बजे आरती होती है, वेदांत क्लास होती है 6:30-7 बजे शाम को। ये पूरा डिटेल लिखी हुई है। और वो गांधी जी का स्टैचू बनाया हुआ है, वाह यार, अच्छा लगा देख के। और ये सब जो लोग हैं हिंदू लोग हैं। सो ये टेंपल है माता रानी का, सो वो मेन है। अच्छा, पहले उधर चलते हैं। ये मेन टेंपल बनाया हुआ है, यीशु मसीह जी को भी रखा हुआ है, स्वामी विवेकानंद जी को भी रखा हुआ है। और ये मॉन्क थे स्वामी घानानंद जी। Bicycle Baba or Cycle Baba. He's from India. He arrived in Ghana only yesterday. And he rode bicycle from India to Ghana. Hey, serious. And Ghana, he's touring the world, and Ghana is the 79th country he has entered. I see. So he can give you the countries, the African countries that he has been, Ghana, in the branch from. Tell them the countries. From where? From Egypt? Namaste. Namaste. And myself, Dr. Raj. I born, brought in India. And 6 years before I start our one mission to save environment for climate change, I reached day before yesterday in Ghana, Accra, on the bicycle from the Togo. In Africa, in last year, January, I enter in Egypt. So all the way from Egypt to I reach here in Ghana. So Egypt to Sudan, Ethiopia, South Sudan, Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya, Tanzania, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Mozambique, Swaziland, Lesotho, South Africa, Botswana, Namibia, Angola, then DRC, RC, Gabon, Cameroon, Nigeria, Benin, Togo, Arabia, now beautiful Ghana. So it's my route in Africa. I'm great, great thankful to all of you. You are here as a my community, because I belong to Hindu community, so it's my pleasure to meet you, all of you. Really appreciate, and I'm great thankful to our Lord Swami Ghananandji. They give me opportunity to meet all of you. Bless you.
So I was studying Swami Krishnanand Saraswati. So when he was initiated in the March 1975. Okay. So this monastery has also been in existence since 1975. Okay. 1975. Yeah. So he passed on January 2016. Mahasamadhi. Mahasamadhi. So that's just a little about him. Before his initiation, he was already practicing Hinduism, doing all the. Yeah, I see on the way many places that the Mahalakshmi picture is there. Some place I see that the Shiva place, Shiva picture is on the road. Those ones are fake. Local people who are trying to use Hinduism to do stuff. But Swami Karananda's own is natural. Before he was taken. On the way I see there. Yeah. So that's just a little. And then under him, five temples were established. Five cities in Accra here, Cape Coast, Mampong, Kumasi, and then Tema. And then one in Togo. One in Togo. Yes. Okay. Yes. So the whole plan is to conquer the whole Africa. So we are starting from West Africa and then eventually. Okay, definitely, all people who are watching this video, I request to everyone support that this mission here in Ghana. आप जो आप में से जो भी Ghana में support करना चाहते हैं, मैं link जो है वो description में डाल दूँगा. आप support करिएगा Ghana. तो भाई ये तो एक खूबसूरत सा मंदिर की visit थी और यहाँ की जगहों की visit थी. और ये खूबसूरत सा कितना बड़ा बेलपत्र का पेड़ लगा हुआ है. ये देखिए बेलपत्र गिरे हुए भी हैं कुछ. और ये पूजा में यूज़ करते हैं इसीलिए शायद यहाँ पे लगाया गया है. और ये सरस्वती मिशन का एक अच्छा कनेक्टिविटी है. हम मंदिर से थोड़ा इधर आगे एक इंडियन सुपरमार्केट थी तो इस बाइक से मिलने के लिए आ गए हम. चलो वहाँ चलते चलते मिलेंगे इनसे भी. लो भाई घूमते फिरते मैं और भाई और सब आगे एक इंडियन सुपरमार्केट में. मैं भी सोच रहा था कि मैं भी थोड़ी नमकीन वमकीन ले लूँ. तो ये रजनीश डिपार्टमेंटल स्टोर है. ये तो अपने वाली भिंडी है. ये ऐसी भिंडी मिलती नहीं है रूटीन में. वो मोटे वाली भिंडी मोटे वाली मिलती है. ये कहाँ गए वो भाई साहब उनसे पूछ. तोरी भिंडी पत्ता गोभी ग्वार फली है. ग्वार फली ये क्या होता है. टिंडली बोलते हैं. टिंडली टिंडोरा. क्या बोलते हो. टिंडोरा गुजराती में बोलते हैं. गुजराती में टिंडोरा. रसना रसना. अरे क्या बात है भाई. सारा चीज़ें इन्होंने तो पूरा इंडिया बसा के रखा हुआ है. इडली डोसा इलायची लौंग. भाई देख के अच्छा लगा यार. अच्छे भाई ने और छोटी सी दुकान को अच्छे से मैनेज किया हुआ. तो आपका शुभ नाम भाई. हाँ जी. क्या नाम है आपका. मैं विशाल. अच्छा लगा यार विशाल. सारी चीज़ें बड़ी अच्छे से मैनेज करके रखी हुई हैं. तो अभी तो प्रॉब्लम आ रही होगी जो अभी ये चल रहा है. थोड़े बहुत चैलेंजेस होते हैं. ज़्यादा नहीं है, है? कोई तो ये सारी चीज़ें आप इंपोर्ट कहाँ से. इंडिया से करते हो क्या. कंटेनर मंगाते हो या फिर पर्टिकुलर चीज़. इंपोर्ट भी करते हैं. लोकल्स भी खरीदते हैं. हाँ जी हमारी दो ब्रांच और हैं इसके अलावा. ये कौन सी ब्रांच है. ये वाली जो है नॉर्थ कनेशी ब्रांच है. ओके. इसके अलावा हमारी एक ब्रांच ओसू में और एक ब्रांच स्पिनटेक्स में जो अभी रिसेंटली हमारा 3 महीने पहले कुछ खुला है. अरे वाह सो नाइस यार. तो टोटल बहुत सारी होगी यार ये तो. और ये दाले वाले भी आप यहीं लेते हो कि ये सब इंडिया दाले से. दाले वाले जो है हमारे जैसे अभी ये मॉल रोड है ये सब हमारा इंपोर्ट है इंडिया से. अच्छा अच्छा. ये गंगा जल रखा हुआ है सारा मंदिर की. हाउ आर यू. कैसे भाई. हेलो सर. गुड गुड गुड. आप बताइए. जिग्नेश यार एक चीज़ बताओ तुम गुजरात में जिग्नेश ही होते हैं क्या. और कोई नाम नहीं रखना पड़ता क्या. करवा सर. ये मैगी मिल गई भाई. 2 मिनट्स मैगी है. नहीं चिंग्स के नूडल है. आका नूडल. बस हमें तो मैगी से पता है. हमें तो इतना पता है भाई हम तो. और एक वो और आती है यहाँ पे यहाँ की लोकल मैगी जिसको क्या बोलते हो. इंडोमी. इंडोमी हाँ. वो भी बड़ी फेमस है यहाँ पे. क्या अलावा सर आपको ना हमारे पास अमूल ड्रिंक्स छाछ लस्सी ये सब है. बटर भी अमूल का है क्या. बटर भी मिलेगा अमूल का. थैंक यू यार विशाल भाई. अच्छा लगा आपसे मिलके. आपका शुभ नाम क्या. मेरा नाम राज है भाई. राज भाई. खाना हो गया हमारा. अच्छा सा खाना था. खाना अच्छा बना रखा था. कौन सा रेस्टोरेंट है भाई. स्पाइस इन्फ्यूजन.
स्पाइस एंड फ्यूजन के नाम से, और साथ में ही सब्जी की दुकान लगी हुई है यहाँ से सब्जी। भाई साहब तो यहीं से लेके जाते हैं, यहीं से लेते हैं भाई साहब। सारी इंडियन लोकल वेजिटेबल्स मिल जाती हैं, सारी मिल जाएँ, मूली, पत्ता गोभी, तोरी, सलगम तक भी रखे हुए माता ने तो। ये आ गया भाई मेलकॉम करके, मेलकॉम सुपर मार्केट है, और ये हमारे किसी इंडियन भाई के नाम बिजनेस है मेलकॉम सुपर मार्केट्स, और ऐसे 50 आउटलेट हैं उनके, 50 से ज़्यादा, इतना बिजनेस है उनका। ये नॉट ओनली इंडियन सुपर मार्केट, ये सारी चीज़ें मिलती हैं यहाँ की लोकल। और ये भाई साहब जो आ रहे हैं पजामा कुर्ता वाले, ये फीलिंग भी हम ले सकते हैं अफ्रीका में। तो एक तरह से मॉल बना रखा है यार इसने, कई दुकानें भी हैं, स्वीट रोजेज, नीचे मतलब खाने पीने के स्टॉल बनाए हुए हैं, ऊपर प्लेइंग एरिया है, इलेक्ट्रॉनिक्स और सुपरमार्केट है पूरी बढ़िया बड़े वाली। तो ऐसे 50 सुपरमार्केट हैं भाई के, तो यार रियली अप्रिशिएट करना पड़ेगा कि कितना। और 40 साल से पुराना बिजनेस है ना भाई इनका? हाँ, 40 ईयर प्लस हो गया। कौन है ये? सिंधी भाई हैं? सिंधी भाई। तो भाई डिनर करके थोड़ा सा निकले थे, तो भाई साहब बोले कि यहाँ पे एक स्ट्रीट है जो काफ़ी फेमस है, कौन से एरिया में भाई साहब? हम ओसू एरिया में हैं। अच्छा। एंड ओसू की अकरा की इवन काफ़ी फेमस स्ट्रीट है जिसका नाम है ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट। ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट, अरे यहाँ इसी ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट पे तो मैं एवरी कोस्ट की एम्बेसी में गया था। उसके अंदर जाके 18 लाइन में। हाँ करेक्ट। उजागर होती है। मैं लगा लूंगा सर। भाई मेरे को पहले बोल रहे हैं बेल्ट लगा लो, गाड़ी स्टार्ट करने के लिए उससे पहले, चलान का डर लग रहा है शर्मा जी को। सर यहाँ पुलिस वाले सैटरडे इवनिंग वैसे ही है, और जब पुलिस वाले आपको रोकेंगे और देखेंगे कि आप फॉरेनर हो तो एक तरीके की हरासमेंट टाइप हो जाती है यहाँ पे। अच्छा, और कुछ नहीं है।